तो हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आ जाएंगे आपके बीच एक नई वीडियो के साथ। तो आज करने वाले हम ट्रैक्टर की सर्विस। इसमें पड़ेगा इंजन ऑयल फ़िल्टर, उसके बाद ये 2 डीजल फ़िल्टर। तो सबसे पहले हम इसका मोबिल बाहर निकालते हैं। यहाँ है इसका नट, इसको खोलेंगे और मोबिल बाहर आ जाएगा। बहुत कोशिश करने के बाद भी नट नहीं खोला, इसके लिए हमें दूसरा रिंच लेना पड़ेगा। दोस्तों फाइनली हमारा ये बोल्ट खुल चुका है। हाथ गंदा हो गया, मोबिल पूरी तरह से जल चुका है, चेंज करने लायक हो ही गया था। ये तो आपको पता ही होगा कि जॉन डियर में 8.5 लीटर मोबिल पड़ता है। तो जब तक मोबिल गिर रहा है तब तक हम इसका फ़िल्टर चेंज कर देते हैं। उसके लिए पहले हम यहाँ से ऑयल बंद कर देते हैं। अब इसको खोलते हैं और इसको डीजल फ़िल्टर खोलते हैं। 13 नंबर रिंच से खुलेगा। फ़िल्टर निकालने के बाद बॉल को भी अच्छे से साफ़ करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें भी कचरा नीचे बैठा रहता है। इसका रेडी पड़ेगा। इसमें और आप ये रिंग ख़राब ना हो तो इसको इसी पे कर सकते हैं, वरना इसके साथ आती है वो लगा दें। ये चेंज कर देता हूँ, इतना ख़राब हो चुकी है। देखिए ये कट चुका है। चलिए चेंज करके इसको कसते हैं। दोनों फ़िल्टर लग चुके हैं, तो चलिए अब इसको कसते हैं। उससे पहले इसमें रबड़ लगा देते हैं। चलिए अब इसको टाइट कर देते हैं। ये देखिए फ़िल्टर से कितना कचरा निकला।
इसका ये वाला बोल्ट हम टाइट कर देते हैं, इसमें हम मोबिल डालेंगे। फिल्टर चेंज करने के बाद मोबिल गिर गया पूरी तरह से। हमारे पास इसको खोलने के लिए जो इसका रिंच चाहते हैं वो नहीं था, तो हम जुगाड़ लगा के खोलने की कोशिश करें, नहीं खुला। उसके बाद आप पुराने फ़िल्टर में पेचकस से छेद करके उसको घुमा के आसानी से खोल सकते हैं। तो खुल चुका है हमारा फ़िल्टर, देख सकते हैं। तो हमारा मोबिल फ़िल्टर पूरी तरह से टाइट हो गया है। अब डालते हैं इसमें मोबिल। चलिए बाल्टी को फटाफट खोलते हैं। हमारा मोबिल इसमें अब पूरी तरह से डल चुका है। अब चलिए एयर फिल्टर को साफ़ करते हैं। एयर फिल्टर को साफ़ करने के लिए सबसे पहले ये 3 क्लिप खोलनी पड़ती है इसकी सामने से। उसके बाद ये आसानी से बाहर आ जाता है। चलिए एयर फिल्टर बाहर निकालते हैं। हमेशा प्राइमरी फिल्टर को साफ़ करना चाहिए एयर प्रेशर से। सेकेंडरी एयर फिल्टर को कपड़े से साफ़ करके लगा देना चाहिए। अब हमारा एयर फिल्टर अच्छी तरह से साफ़ हो गया है। चलिए हम इसको लगा देते हैं। अब हमारी सर्विस पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है। तो चलिए ट्रैक्टर के बोनट को करते हैं बंद और लेते हैं टेस्ट ड्राइव। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। एक वाशर और एक पिन मेरा गिर गया था जुताई के समय। तो मैं जब इसको लेने गया, ये वाशर मुझे एक 87 रुपये का पड़ा और पिन 26 रुपये का। जॉन डियर के पार्ट्स
काफ़ी महंगे आते हैं। छोटा सा वाशर और एक पिन, इतना महंगा। तो चलिए हम इसको लगा देते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।